السلام علیکم. زندگی ایک ایسا سفر ہے جس کو جی لیں تو اچھا ہے, کوئی لیگیسی نکل کے آ جاتی ہے. اسی سلسلے میں ہم کچھ ایسے لوگوں سے ملنا چاہتے ہیں جو کہ اپنی زندگی میں اوور اچیورز رہ چکے ہیں, اور آج جن شخصیت کے ساتھ ہم موجود ہیں وہ ایک ایسے انسان ہیں جو کہ بیشتر پروفیشنز میں رہ چکے ہیں, چاہے وہ ٹیچنگ ہو یا ریسرچ ہو یا پھر گورنمنٹ میں یو نو ایز اے پروفیشنل ہو یا کوئی ایڈوائزری رول ہو. تو وہ بہت سے بیشتر سیگمنٹس آف دا سوسائٹی میں کام کر چکے ہیں, اور اس لیے ہم آج ان سے ملیں گے, جانیں گے کہ ان کی زندگی کس طرح آگے بڑھی, انہوں نے ایسا کیا کیا کہ وہ اس پوزیشن پہ پہنچ سکے کہ آج سوسائٹی ان کو جانتی ہے, ان کو مانتی ہے, اور یو نو ان کے تھرو انسپریشن حاصل کرتی ہے. تو ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر اشفاق حسن خان, جو کہ ڈین اسکول آف سوشل سائنس اینڈ ہیومینٹیز نسٹ ہیں. اس کے علاوہ یہ مختلف گورنمنٹ کے اداروں میں کام کر چکے ہیں. He has also, you know, very recently he's been the advisor for the Prime Minister. اب ہم ان کو ہم جو ان کو جانتے ہیں وہ ایک ٹیچر کی حیثیت سے جانتے ہیں, اور ہم اسی کے حساب سے اس انٹرویو کو آگے لے کے چلیں گے. تو آلدو سر, السلام علیکم. امید ہے آپ بالکل ٹھیک ہوں گے. بالکل بالکل. اچھا, اگر ہم آج کل کی بات کریں تو اس کے اندر تو یو نو ٹی وی پہ سب لوگ ہی دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ آپ کا کیا اوپینین ہے, بٹ ہم جاننا چاہتے ہیں کافی پہلے کی بات, ٹھیک ہے, اور وہ ہے آپ کا بچپن. تو کچھ اگر آپ ہمیں اپنے بچپن کے بارے میں بتائیں, کچھ فرسٹ فیو میموریز, کس طرح کا آپ کا گھرانا تھا, یو نو آپ کا کس طرح کے رشتہ تھا اپنے والدین کے ساتھ, اس لحاظ سے اگر آپ ہمیں کچھ بتا سکیں. بالکل, تھینک یو. ابھی آپ نے اپنے انٹروڈکشن میں کہا کہ جینا کچھ لوگ جی لیتے ہیں, تو جو میری زندگی کا مقصد ہے وہ یہیں سے ہے. میں ہمیشہ یہ سوچتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو ایک ہی مرتبہ پیدا کیا ہے, اس کو وہ سو کر گزار دے, چھٹی کر کے گزار دے, یا کچھ ایسا کام کر جائے کہ آنے والے لوگوں کو یاد رکھیں گے. تو 7-8 بلین کی آبادی ہے اس وقت, لوگ وہی یاد ہوتے ہیں جو کچھ کر جاتے ہیں. تو وہ, اور چونکہ ایک ہی مرتبہ زندگی ملتی ہے, بار بار تو نہیں آئیں گے ہم, تو اس لیے میرا یہ ہے کہ زندگی تو اللہ نے ایک ہی مرتبہ دی ہے, میرے پاس بھی آپشن ہے, میں بھی ایزی ایزی کام کر لوں. لوگ چھٹیاں کرتے ہیں, میں بھی کر لوں, سیر سپاٹے بھی کرتے ہیں تو میں بھی کر لوں, دفتر نہ ہو کسی دن کی کیا وہ طبیعت ٹھیک نہیں ہے بس. یا جو ہمارے یہاں جنرل صاحب یہ ہے کہ اگر منگل کو کوئی چھٹی ہو جائے نا, تو لوگ فرائیڈے سے آدھے دن کے بعد ہی نکل جائیں گے دفتر سے, تو فرائیڈے چھٹی کر دیں, گھر پہنچ جائیں گے وہ. اسی طریقے سے سیٹرڈے جو ہے انہوں نے گھر میں گزارنا ہے, سنڈے گزارنا ہے, منڈے ویسے چھٹی ہو گئی ہے, اور ٹیوزڈے کو صبح سویرے نکلتے ہیں گھر سے تاکہ 12 بجے تک پہنچے. ایک چھٹی کی خاطر ایسا پلان کرتے ہیں کہ اس سے زیادہ محبت شاید نعوذ باللہ اللہ سے نہ ہو. تو یہ جو ہے زندگی کا, میں نے سمجھتا کہ جن لوگوں نے دنیا میں بڑا نام پیدا کیا ہے انہوں نے اس طریقے سے زندگی گزاری ہے, کیلکولیشن کر کے کہ کب ہم نے چھٹی کرنی ہے, کب ہم نے چھٹی نہیں کرنی ہے. اب رات بچپن, میرا بچپن بڑا ٹھیک گزرا. میں شاید کیپریکونین ہوں, تو اس کی خاص بات یہ ہے کہ آپ ہر لمحے جو ہے وہ لائن لائٹ پہ رہتے ہیں, شاید یہی ہے کیپریکونین. تو جب میں چھوٹا تھا, جب میرے فادر تھے وہ پولیس سروس میں تھے, پاکستان بننے سے پہلے جو برطانیہ کا جب حصہ تھا سب کانٹیننٹ, تو اس وقت پولیس سروس میں تھے. تو جب 1947 میں پاکستان بنا, تو مسلمان افسروں سے آپشن مانگا گیا تھا کہ آپ نے ہندوستان میں نوکری کرنی ہے یا پاکستان جانا ہے. تو میرے والد صاحب نے آپٹ کیا پاکستان, اور جس وقت یہ پاکستان بن رہا تھا اس وقت وہ کلکتا میں پوسٹڈ تھے انڈیا میں, تو ان سے کہا گیا کہ ادھر سے بنگال بہت قریب ہے تو آپ وہاں چلے جائیں. سو دس از ہاؤ مائی فادر لینڈڈ ان ڈھاکہ. 14 اگست کو پاکستان بنا, اور 17 اگست کو وہ ڈھاکہ میں تھے.
और फिर वो उनको सुबाने का जो चीज़ें बताते हैं कि किस तरीके से वो एक बैरक था, वो बैरक में दफ्तर भी था, उसी में वो रहते भी थे और यहाँ से ज़िंदगी का आगाज़ किया, मेरी पैदाइश भी वहीं हुई और फिर बाद में हम वेस्ट पाकिस्तान उन्होंने अपना ट्रांसफ़र वगैरह करा लिया। तो ये है, और बचपन से भी मुझे खेल का बहुत शौक था क्योंकि मेरे वालिद साहब हमेशा एक चीज़ कहा करते थे, एजुकेशन और स्पोर्ट्स के रिलेशनशिप, कि एजुकेशन जो है वो एक सॉलिड, आप समझ लें कि एक टेबल है, बहुत सॉलिड मजबूत लकड़ी के बनी हुई जो काफ़ी देर पर है, लेकिन अगर उसको आप पॉलिश कर दें तो उसमें चमक आ जाती है, और जब चमक आ जाए तो देखने में अच्छा लगता है। तो ये जो चमक है, तालीम पे जो चमक लाता है, ये स्पोर्ट्स ले आता है, तो फिर आप ज़्यादा चमकने लगते हैं। तो ये अक्सर मैं, वालिद साहब मुझे कहा करते थे, तो मैं बचपन में खेल कूद में भी लग गया और मैंने काफ़ी उस ज़माने में भी क्रिकेट में खासकर ज़्यादा खेलता था मैं, तो मैं ईस्ट पाकिस्तान की तरफ से खेलना शुरू कर दिया। आज के जो वज़ीर आज़म हैं हमारे, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब, इनके अगेंस्ट मैंने अक्टूबर 1970 में ढाका में, मैं लाहौर अपने, मैं ईस्ट पाकिस्तान अंडर 19 की तरफ से खेला और इमरान खान साहब लाहौर अंडर 19 की तरफ से खेले। तो एक नौजवान बड़ा वेरी वेल बिल्ट कोरा चिट्टा नौजवान, लाइन एंड लेंथ नहीं था उसको, ज़रूर स्पीड बहुत था लेकिन लाइन एंड लेंथ नहीं था जो मैंने खेलते हुए देखा उनको। उसके बाद से फिर वो आहिस्ता आहिस्ता इम्प्रूव होते होते एक वर्ल्ड क्लास बॉलर जो बन गए। तो ये है कि बचपन से भी मुझे खेल कूद का बहुत शौक था। अच्छा, तो जैसे आपने लाइन लाइट की बात की, आपने कहा कि कोई यू नो लेगेसी छोड़ने का बचपन से ही, मतलब इफ वी कैन इन्फर दैट, तो उसके लिहाज से वुड यू से कि वहाँ से कोई ख्वाब ऐसा निकला कि जैसे क्रिकेट भी खेल रहे हैं तो लाइन लाइट में रहने की कोई एस्पिरेशन थी जिसकी वजह से आगे बढ़े? हमेशा थी, हमेशा। मैं जब खेल रहा था क्रिकेट तो खेलते खेलते फिर हम जब वेस्ट पाकिस्तान आ गए, देन आई वेंट टू कराची यूनिवर्सिटी, तो वहाँ भी खेलना शुरू कर दिया क्रिकेट। खेलते खेलते एक वक्त जब आया तो उस ज़माने में कराची में बहुत ज़्यादा क्रिकेट खेला जाता था और ग्राउंड भी बहुत ज़्यादा थे। ये कुछ ऐसी हिस्टोरिकल बातें बता रहा हूँ कि जो शायद आज से पहले किसी को नहीं पता होगा। तो मैं फेडरल बी एरिया जगह है कराची में, तो मैं जिस टीम से खेल रहा था नॉर्थ नाजिमाबाद की तरफ से, तो उनके मैच के बाद, अच्छा इतना बड़ा ग्राउंड था कि उसमें कई मैच इकट्ठे हो रहे होते थे, तीन मैच हो रहे थे। तो जब मेरी बैटिंग हो गई तो मैंने देखा कि ज़रा मैं देखूं कि साथ वाले ग्राउंड में क्या मैच हो रहा है। तो वहाँ मैं गया तो मैं खड़ा हो गया तो एक बच्चे को देखा मैंने, बहुत ज़बरदस्त खेल रहा था और शानदार तरीके से, मैं बड़ा इम्प्रेस हुआ उसको देखकर। अब देख रहा था कि ये तो अभी बहुत बच्चा है और माशाल्लाह क्या खेल रहा था। तो मैंने किसी से पूछा कि ये कौन लड़का है ये? उन्होंने कहा कि जी ये जावेद मियांदाद है इसका नाम। तो उस दिन मुझे एहसास हुआ कि मैं, क्योंकि मैं हमेशा सेल्फ इवेल्यूएशन पे बिलीव करता हूँ, तो मैंने अपने आप को सेल्फ इवेल्यूएट किया कि मैं इस तरीके से नहीं खेल रहा हूँ और मैं इससे उम्र में बड़ा भी हूँ, तो अगर ये मुझसे कम उम्र होकर ये मुझसे ज़्यादा बेहतर खेल रहा है तो मेरा कोई चांस नहीं है कि मैं पाकिस्तान की टीम में कभी खेल सकूँगा। तो वो दिन था जब मैंने फैसला किया कि मेरे ख्याल में अब हमें, मुझे तालीम की तरफ तवज्जो देनी चाहिए और यहाँ मुझसे बहुत अच्छे अच्छे खिलाड़ी हैं। और ये बात मैंने अपने वालिद साहब को बता दिया कि अब मैं तालीम पे कंसंट्रेट करूँगा और मेरे ख्याल में खेल बहुत हो गया है क्योंकि मैं अब पाकिस्तान टीम में नहीं खेल सकता, क्योंकि एम था कि पाकिस्तान टीम में खेलना, इस पाकिस्तान टीम में तो खेल लिया था, पाकिस्तान की टीम में खेलना वो एम था जाहिर। लेकिन मैंने अपने आप को जब इवेल्यूएट किया तो मैंने सोचा कि मैं नहीं खेल सकता हूँ। तो इस सिलसिले में आपको नहीं लगता कि शायद
थोड़ा और जैसा बहुत से क्रिकेटर्स ऐसे होते हैं, एक तो होती है ना टैलेंट और फिर दूसरा होता है कि आप इतना हार्ड वर्क करें कि आप उस तक पहुंच जाए. जिसने इमरान खान जब शुरू में आया था तो उसका एक हेडलाइन बन गई थी इमरान कैंट, क्योंकि उसके अंदर शायद स्पीड थी, अगर वही जैसे आपने बात की कि लाइन और लेंथ नहीं थी, वो सही से स्पीड को कंट्रोल नहीं कर पा रहा था, तो उस लिहाज से उसने इतना हार्ड वर्क किया कि वो एंड में कैप्टन बन गया. तो आपको नहीं लगता कि शायद यू नो आपको भी ज्यादा मेहनत करके उसी में अगर यू नो एक तरह से जम जाते तो शायद आगे बढ़ जाते? क्रिकेट में एज जो है ना बड़ा मैटर करता है. अच्छा, जब आप बैचलर लेवल पे यूनिवर्सिटी में आ जाए तो आप अपने उस पीक पे पहुंच चुके होते हैं तकरीबन, जिसमें आप खेल सकते हैं. जब मियांदाद का मैंने जिक्र किया तो वो उस वक्त 14 साल का था तकरीबन, तो मैं उससे बड़ा था उस वक्त उम्र में. तो उस वक्त तो अगर कमी होती, अगर मैं भी 14 साल का होता और मेरे अंदर में कमी रहती तो मैं मेहनत करके कर लेता, दो तीन साल मेहनत करता, तीन चार साल मेहनत करता, मेरे पास टाइम होता. इस वक्त मेरे पास टाइम नहीं था, तो इसलिए मैंने इवेल्यूएट किया तो तमाम चीज़ों को सामने रखते हुए के शुरू कर दिया. और फिर मैंने एमएस किया, जब एमए उस जमाने में एमए हुआ करता था, तो मैंने फर्स्ट क्लास में पास किया, मेरे बैचलर भी फर्स्ट क्लास का था, तो मुझे फिर स्कॉलरशिप मिल गया कनाडा से. आई वेंट टू कनाडा और मैंने ये प्रॉमिस कर दिया था कि अब मैंने खेलने वाला नहीं है क्रिकेट. लेकिन जब मैं कनाडा में पहुंचा मैकमास्टर यूनिवर्सिटी में, शहर था हैमिल्टन, तो एक दिन मैं वॉक करते हुए जा रहा था, देखा दूर मुझे नजर आया कोई लोग क्रिकेट खेल रहे हैं, तो मैं भी वॉक करता हुआ चला गया वहाँ पर, देखता रहा उनको. उनमें से किसी ने मुझसे पूछ लिया कि आप खेलते हैं क्रिकेट? मैंने कहा कि थोड़ा बहुत तो खेल लेता हूँ. उन्होंने मुझे बॉलिंग करना दे दिया करने के लिए, मैंने बॉलिंग शुरू किया. मैं राइट आर्म लेग स्पिनर था, तो मैंने कहा कि आप बैटिंग भी थोड़ा कर लो. मैंने बैटिंग वैटिंग भी किया. उन्होंने कहा यार आप तो बहुत अच्छा खेलते हैं, आप हमारी टीम से तरफ से खेलें. वो टीम का नाम था फेयर फील्ड क्रिकेट क्लब, और हर क्रिकेट क्लब का अपना ग्राउंड था. तो हमारे ग्राउंड का नाम था चर्चिल पार्क हैमिल्टन में, और मैं हैमिल्टन डिस्ट्रिक्ट क्रिकेट लीग खेल रहा था. तो आई बिकेम टॉप स्कोरर, 62 रन मेरा एवरेज था. तो 1979 में कनाडा अपनी टीम, कनाडा भी जो है वर्ल्ड कप खेलना चाह रही थी, तो टीम बना रहे थे वो लोग. तो कनाडा की तो अपनी टीम तो नहीं थी, लेकिन ज़्यादातर माइग्रेंट्स थे, ऑस्ट्रेलिया के थे जो वहाँ आबाद थे, न्यूजीलैंड के थे, इंडियंस थे, पाकिस्तान, मुझे पाकिस्तानी कह लें तो मैं वहाँ था. इसी तरीके से ईस्ट एशियन, ईस्ट अफ्रीका की टीम के भी कई खिलाड़ी थे वहाँ पर जो खेल रहे थे वहाँ पर. तो उन्होंने मुझे कहा कि आप जो हैं हम आपको टीम में शामिल करना चाहते हैं, हम टीम बना रहे हैं. तो मैंने कहा कि मैं तो पाकिस्तानी हूँ, मैं तो पढ़ने के लिए आया हूँ, तो मैं कैसे खेलूँगा कैनेडियन टीम से? उन्होंने कहा कि नहीं नहीं हम आपको सिटीजनशिप दे देंगे. तो मुझे आप यकीन करें कि उस वक्त नहीं पता था कि क्या सिटीजनशिप क्या मैटर करता है ये चीज़. तो मैंने कहा कि मुझे टाइम दे दें, मैं ज़रा सोच लूँ. फिर मैंने वो वाली साहब से कहा तो बड़े नाराज़ हुए कि भाई तुम तो गए, तुमने कहा था कि नहीं खेलेंगे, तो फिर तुमने वहाँ खेलना शुरू कर दिया. मैंने कहा जी मैं वैसे ही चला गया था, उन्होंने कहा तो वक्त था मेरे पास में समर में, तो और क्या करता, तो मैंने खेलना शुरू कर दिया था. अब उन्होंने ये कहा है तो उन्होंने कहा यार ये तो फिर तुम तुम्हारे जाओगे फिर. मैंने कहा नहीं मैं तो कोई हाँ ना तो नहीं की है बिल्कुल, मैंने कहा सिर्फ आपको बताना चाह रहा था. तो फिर मैंने प्रॉटली उनको ना कर दिया कि नहीं मैं पाकिस्तानी हूँ एंड आई वॉन्ट टू गो बैक टू पाकिस्तान, मैं तालीम हासिल करने आया हूँ, मेरे पेरेंट्स सारे हैं वहाँ पर, मेरी फैमिली है, तो आई विल गो बैक. अच्छा, तो इससे एक तो मेरा ये सवाल है कि क्या कभी रिग्रेट हुआ कि उस डिसीजन के अंदर कुछ मुख्तलिफ कर लेते? दूसरा ये कि थ्रू आउट मतलब योर क्रिकेटिंग करियर, उसमें क्या वुड यू से कि आपके वालिदैन सपोर्टिव थे कि वो अगर कह रहे हैं कि ये ना करो, तो इससे पहले क्या सपोर्ट थी उनके साथ, मतलब आपके साथ? बिल्कुल थी,
जब मैं अंडर 19 खेल रहा था तो बिल्कुल थी। तो वो क्या इसलिए थी कि उनको था कि आप तंग आके छोड़ देंगे या फिर इसलिए कि शायद आगे बढ़ जाएं? आप शायद आगे बढ़ जाएं, ये था आगे। लेकिन मेरे वालिद साहब को ये नहीं पता था कि वेस्ट पाकिस्तान में जो खिलाड़ी हैं वो कई ईस्ट पाकिस्तान के खिलाड़ियों से बहुत ज़्यादा तेज थे उस वक्त, तो वो तो नहीं पता था, वो भी ढाके में थे। तो इसलिए वो समझ रहे थे कि बस यहीं से मेरा बेटा भी निकल आएगा। लेकिन जब मुझे एहसास हुआ, जैसे मैंने कहा कि मियादाद का बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन है मेरे करियर को चेंज करने में, मैंने सिर्फ इवेल्यूएट किया, मैंने कहा कि मैं इस बच्चे की तरह तो नहीं खेल सकता हूँ। सारी जिंदगी प्री इंजीनियरिंग पढ़ता रहा, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स। FSC मैंने की तो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स था मेरा, जब बैचलर किया तो मेरे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स था, डबल मैथ था बल्कि। लेकिन उस जमाने में 1973-74 में ऑयल क्राइसिस आया दुनिया में, आफ्टर अरब इजरायली वॉर ऑफ 1973 उन्होंने ऑयल के एम्बार्गो लगा दिया, सारी दुनिया में तबाही मच गई और तेल की कीमतें आसमान को पहुंच गई। तो दुनिया में कोहराम सा आ गया, हर तरफ अखबारात में ये रिसेशन और स्टैगफ्लेशन और इस किस्म के कंसेप्ट आने शुरू हुए। तो हमें बचपन से बताया गया था कि अखबार ज़रूर पढ़ना है, तो मैं और ये डेली रूटीन था कि हमने अखबार पढ़ना, उसके जो खासकर एडिटोरियल और उसके जो मुश्किल अल्फाज हैं उसको नोट करना, उसके फिर मीनिंग्स, ताकि आपके वोकैबुलरी जो है वो ज़्यादा बढ़े। तो वो मैं अखबार पढ़ता था, तो अखबार में मुझे बड़े अच्छे अच्छे आर्टिकल, मुझे हेनरी किसिंजर का एक आर्टिकल नज़र आ गया, डॉन अखबार था गालिबन, और जिसमें उन्होंने बताया कि दुनिया में बड़ी तबाही मच चुकी है और रिसेशन है, इन्फ्लेशन है, इस किस्म की बातें। तो मैं बड़ा फैसिनेट हुआ क्योंकि हेनरी किसिंजर को लोग जानते थे उस ज़माने में, और जब उस तरह के लोग लिख रहे हैं आर्टिकल कि दुनिया में बड़ी क्राइसिस हो चुकी हैं, तो मुझे बड़ा ये हुआ कि ये क्या मैं पढ़ूँ कि मुझे समझ में आए कि दुनिया में क्या हो रहा है। तो मैंने लोगों से जब बातें की, उन्होंने कहा कि आप इकोनॉमिक्स पढ़ें, इकोनॉमिक्स अगर पढ़ेंगे, ये सारा इकोनॉमिक्स है जो हो रहा है, इकोनॉमिक्स पढ़ेंगे तो आपको ये सारी चीज़ें समझ में आएंगी कि दुनिया में क्या हो रहा है। आई वेंट स्ट्रेट टू कराची यूनिवर्सिटी डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक्स, और वो दाखिले का सीज़न था, वो मैं गया, वो हमारे एक टीचर थे फखरुद्दीन साहब, बड़े ज़बरदस्त टीचर। तो उनको मैंने कहा कि सर मैं दाखिले के लिए आया हूँ और मैंने ये पढ़ा हुआ फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ, BSc की है मैंने फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ, लेकिन मैं इकोनॉमिक्स पढ़ना चाहता हूँ। तो उन्होंने कहा कि मैं इकोनॉमिक्स क्यों पढ़ना चाहते हो? मैंने यही बातें बताई कि मुझे बड़ा, जब मैं अखबार पढ़ता हूँ तो ऐसा लग रहा है दुनिया में बड़ा कोहराम मचा हुआ है, तो मैं समझना चाहता हूँ कि हो क्या रहा है इसमें। तो मुझे कि लोगों ने बताया कि आप इकोनॉमिक्स पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा, कहा बात तो सही है, तुम कितना मैथ आता है? मैंने कहा सर मुझे बहुत मैथमेटिक्स आते हैं। उन्होंने कहा जब अगर मैथ आते तो फिर ठीक है। उन्होंने फॉर्म दिया, मैंने फॉर्म भरा और बस मेरा दाखला हो गया, मैं इकोनॉमिक्स में गया। दिस इज हाउ आई लैंडेड। तो ये एक ऐसी जनरेशन थी आप लोगों की जिसके अंदर मेजॉरिटी लोग शायद डॉक्टर इंजीनियर बन रहे थे, तो ऐसे वक्त में एक इकोनॉमिस्ट अगर मतलब खानदान में पैदा हो जाए, आई डोंट नो कि आपके खानदान में कितने और थे, तो जनरली मेन स्ट्रीम से कुछ प्रोफेशन से जैसे कि लॉयर बन जाते थे, तो उस सिलसिले में ये चॉइस कितनी मुश्किल थी? नहीं, ये तो मेरा अपना चॉइस था क्योंकि मैं जानना चाहता था कि दुनिया में क्या हो रहा। नहीं तो कोई आपको अपोजिशन फेस करनी पड़ी? बिल्कुल नहीं। क्या आपको मतलब बिल्कुल ठीक है, अगर हम आज के हिसाब से देखें तो जनरली अभी भी जब करियर चॉइसेस करनी होती हैं या यूनिवर्सिटी के लिए कोर्सेज चूज करने होते हैं तो जनरली अम्मी अब्बू का अभी भी डर थोड़ा यू नो डॉक्टर इंजीनियर की तरफ ही होता है। बिल्कुल सही। तो उस सिलसिले में ऐसा क्या है कि यू नो उसको सुपीरियर समझा जाता है एज अपोज टू इकोनॉमिक्स या बिजनेस या कोई भी ऐसा ह्यूमैनिटीज का सब्जेक्ट? बिल्कुल बिल्कुल सही। मैंने इकोनॉमिक्स में तो इकोनॉमिक्स के हद तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं था, लेकिन मेरे फादर हमेशा कहते थे कि आपने पुलिस सर्विस में जाना है, आपने CSS का इम्तहान देना है, और वो बार बार अपना एग्जाम्पल दिया करते थे
कि देखो मैं जब निकलता हूँ तो किस तरीके से लोग सलाम करते रहते हैं, कितना रिस्पेक्ट करते हैं मुझे। तो इस दुनिया में अगर रहना है तो ये बहुत ज़बरदस्त प्रोफेशन है। लेकिन मुझे पता नहीं क्यों ख्वाहिश नहीं हो रही थी कि मैं सीएसएस के इम्तहान वगैरह दूँ। हालांकि मेरे क्लास फेलोज थे, उसमें जलाल हैदर था जिनके पूरी फैमिली सिविल सर्विस में है। नाई दादर हमारी मैडम थी, वो बाद में सिविल सर्विस में आ गई। उनसे बड़ी बहन थी उनकी, कई तीन चार बहनें थी वो, फिर इनका एक छोटा भाई था, वो सब सारे सिविल सर्विस में थे। तो लेकिन मुझे कभी नहीं हुआ। हालांकि उसने जलाल हैदर मेरा जो क्लास फेलो था वो एडिशनल सेक्रेटरी बन गया था यहाँ पर, देन ही इमिग्रेटेड टू कैनेडा। तो वो मुझे भी कहता था कि आप भी इम्तहान दो, लेकिन कभी मेरी ख्वाहिश नहीं हुई। और शायद इस वजह से कि 1973 में आने के बाद वो जो एक सीएसपी का वो था एक प्रेस्टीज, वो शायद जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के आने के बाद उन्होंने जो रिफॉर्म लाया था सिविल सर्विस में 1973 में, वो सबको कॉमन कर दिया ये। और उसके बाद फिर ये हुआ था कि बहुत सारे लोगों को नौकरियों से सिविल सर्वेंट्स को निकाल दिया गया था। तो वो बड़ा एक स्टेट ऑफ अनसर्टनिटी का दौर था उस पीरियड में, और ये हमारे सामने ही हुआ था ये सारी चीज़ें। 1300-1400 लोगों को बड़े अच्छे अच्छे अफसर थे घर भेज दिए गए थे, तो इसमें एक अनसर्टनिटी सी कैफियत हो गई थी। तो इसलिए मैंने फिर कभी मेरा दिल नहीं किया उसकी तरफ, क्योंकि ये बड़ा अनसर्टन है, हम भी कभी निकाल दिए जा सकते हैं, तो इसलिए मैं कभी नहीं गया। तो इकोनॉमिस्ट के हद तक तो फादर का जो है वो कभी नहीं था। जब कनाडा से मैं पढ़ के वापस भी आया तो उन्होंने कहा कि इम्तहान दे दो, लेकिन फिर भी मैंने नहीं दिया। मैं फिर यहाँ पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स में आ गया एज ए रिसर्च इकोनॉमिस्ट, और फिर अपना एक रिसर्च और टीचिंग का जो करियर था वो शुरू किया। अच्छा, तो इकोनॉमिक्स एरिया में अगर हम बात करें तो क्या ये सच है कि आपने तीन मास्टर्स किए हैं? हाँ, एक कराची यूनिवर्सिटी से किया और एक कनाडा से किया मास्टर्स है, और एक वहाँ से। तो ऐसा मतलब ऐसी क्या वजूहत थी कि तीन दफा मास्टर्स करना पड़ा? नहीं, वो इसलिए था कि कराची यूनिवर्सिटी में जैसे 16 इयर्स ऑफ एजुकेशन होता था ना पहले ज़माने में, तो एक एम ए तो वहाँ से कर लिया, उसके बाद फिर कनाडा आए, यहाँ से साल को गुजारा, जैसे लोग जाके आजकल कर देते हैं जिसको एक अनदर एम ए, हम आजकल उसको एम एस कह देते हैं, उस ज़माने में एम ए था। उसके बाद फिर यूपेन चला गया मैं, तो फिर वहाँ से करने के बाद आई लैंडेड पी एच डी के लिए जॉन्स हॉपकिंस में। अच्छा, तो मतलब अगर आजकल की अगर हम इसको आजकल के हिसाब से रिलेट करें तो वुड यू से कि क्योंकि अभी भी बहुत से लोग हैं जो कि कहते हैं कि मास्टर्स बहुत ज़रूरी है, जबकि और प्रोफेशनल्स को अगर देखें तो वो बैचलर्स लेके तो यू नो एक्सपीरियंस से अपने आप को बात कर लेते हैं और मास्टर्स की तरफ नहीं बढ़ ठप्पा है, वो बड़ा ज़रूरी है। नहीं, अब तो चेंज हो गया है। देखें, पहले तो था ना कि 16 ईयर्स में बैचलर मिलते थे ना, सॉरी एम ए की डिग्री होती थी। अब चूंकि जो नए सिस्टम में एच एस सी ने 4 साल का बैचलर कर दिया है, तो 4 साल का बैचलर इज नाउ इक्विवेलेंट टू तो उस जमाने के एम ए, क्योंकि 16 ईयर्स होता है ना ये बैचलर में भी, और उसमें 16 ईयर्स मास्टर हो जाया करता था। तो वो ईयर्स ऑफ स्कूलिंग तो वही है, नाम उसका बदल दिया गया है। नहीं तो फिर उसके अंदर अभी जो आप बैचलर्स करा रहे हैं स्पेशली सिंस यू आर पार्ट ऑफ अ यूनिवर्सिटी, तो आपको ज़्यादा पता होगा कि क्या उसमें फ़र्क है, या फिर मतलब जो अभी 4 years ऑफ यू नो बैचलर्स इज इक्विवेलेंट टू यू नो 2 years ऑफ मास्टर्स, जहाँ पे इंसान उस वक्त पहुँच जाता था 16 years ऑफ स्कूलिंग के बाद, क्या अभी भी उस लेवल पे पहुँच जाता है बच्चा? ये तो डिपेंड करता है ना कि यूनिवर्सिटी और क्वालिटी ऑफ फैकल्टी पे है। अभी हमारे यहाँ जो अभी कॉन्फ्रेंस हुई थी नॉलेज इकोनॉमी पे, वहाँ मैंने यही कहा था कि जब हम पढ़ रहे थे तो एम ए करने के बाद 16 ईयर्स ऑफ एजुकेशन, और उस वक्त जो है पाकिस्तान में 20-22 यूनिवर्सिटी हुआ करती थी, और वहाँ के जो ग्रेजुएट निकलते थे 16 साल एजुकेशन के बाद एम ए की डिग्री लेकर, तो उनको हार्वर्ड, एम आई टी, पेन, शिकागो इनमें दाखिला मिल जाया करता था। अब 200 यूनिवर्सिटी हो गई है, 16 के बाद 18 ईयर्स ऑफ एजुकेशन कर दिया हमने, एमएस कर दिया,
दो साल और, लेकिन इसके बावजूद अब उस टॉप लीग की जो यूनिवर्सिटीज हैं वो दाखिला नहीं मिलता, क्यों? हमारी क्वालिटी गिर गई है. तो क्वालिटी ऑफ द स्टूडेंट्स या वुड यू से क्वालिटी ऑफ द एजुकेशन सिस्टम? एजुकेशन सिस्टम एज ए होल गिर गया, काफी गिर गया. मतलब क्योंकि ऑब्वियसली हर शख्स जो पाकिस्तान का है, अगेन 1% यूनिवर्सिटीज में पहुंचते हैं, उसमें से भी हर शख्स नहीं पहुंच सकता यू नो प्रेस्टीजियस यूनिवर्सिटीज तक. तो फिर इसका हल क्या है कि जो बाकी की आवाम है जो यूनिवर्सिटी तक पहुंचना चाहती है और वो सिर्फ अपने डिस्ट्रिक्ट या यू नो अपने टाउन की यूनिवर्सिटी जा सकती है, तो उसका मतलब अगर सिस्टम ठीक करने की बात है तो वो कहाँ से शुरू? गली कूचों में यूनिवर्सिटी नहीं खोलनी चाहिए कभी भी, दो वजह है उसके. गली कूचों में अच्छी फैकल्टी नहीं मिलेगी आपको. नंबर टू, नेशनल इंटीग्रेशन नहीं होता है उसमें. हार्वर्ड दुनिया में एक ही जगह पे है, सारी दुनिया से लोग हार्वर्ड में आते हैं, और एक इंटरनेशनल स्टूडेंट्स हैं जो हार्वर्ड से हैं, उनकी एक आप देखें लाइफ टाइम एक बॉन्ड से डेवलप हो जाता है. इसी तरीके से अगर पाकिस्तान में 10-12 अच्छी यूनिवर्सिटीज होती जो वर्ल्ड क्लास लेवल पे, और पाकिस्तान के हर कोने से लोग वहाँ आते पढ़ने के लिए, हॉस्टल आप बना देते उनके लिए, बजाय कि कैंपस बनाएं और अलग यूनिवर्सिटी बनाएं, अच्छी यूनिवर्सिटीज में हॉस्टल तय बनाते हैं. तो ये लड़के जब पाकिस्तान के डिफरेंट कॉर्नर से जब आ रहे होंगे, हॉस्टल में रह रहे हैं, एक ही जगह पर बैठ के पढ़ रहे हैं, आपस में ताल्लुकात दोस्ती, इससे एक दूसरे को जानने का मौका मिलता है, एक दूसरे के कल्चर्स को समझने का मौका मिलता है, जबान को समझने का मौका मिलता है, उनके रहने सहन के तरीके को समझने का मौका मिलता है, एक ताल्लुकात बनते हैं और एक इंटीग्रेशन होता है उसमें. आप गली कूचों में खोल देंगे जो है जहाँ जहाँ पर है वो वही रहेगा, उसको नहीं पता कि पाकिस्तान के और इलाकों में क्या हो रहा है. तो इसलिए फिर यह तक उस इलाके में स्कॉलरशिप फैकल्टी नहीं मिलेगी. जब नस्ट ऐसे इदारों को फैकल्टी ढूंढने में इतनी मुश्किल पेश आती हैं, तो आप सोचें ना गली कूचों में आप यूनिवर्सिटी आप खोल दें तो कहाँ मिलेगा फैकल्टी वहाँ पर. तो जब कमज़ोर फैकल्टी पढ़ाएगी आउटपुट कमज़ोर होगा. यूनिवर्सिटी जो है ये एक नॉलेज फैक्ट्री है, हम कहते हैं नॉलेज इकोनॉमी. तो नॉलेज कहाँ से आएगी? यूनिवर्सिटी से आएगी. हम सब नॉलेज वर्कर हैं, फैकल्टी हैं, नॉलेज वर्कर हैं, हम ही ने तो प्रोड्यूस करना है नॉलेज. तो अगर मेरे अंदर कमी रह जाएगी तो मेरा जिसको मैंने बनाया है उसके अंदर भी कमी रह जाएगी. पर इस सेंस में क्या हम ओवरलुक नहीं कर रहे कि हमारी सोसाइटी जिस तरह की बिल्ट है, मतलब लड़के शायद कुछ लड़कों को इजाजत मिल जाए कि वो जाके हॉस्टल्स वगैरह में रह रहे हैं, लेकिन बहुत एक बेशतर जो हमारी मेजॉरिटी अगेन ऑफ लड़कियां जो कि यू नो दे वांट टू गो एंड स्टडी गेट अ बैचलर्स डिग्री और सब कुछ, तो उस लिहाज से वो पीछे रह जाएंगी क्योंकि हमारी सोसाइटी एक ऐसे तरीके से बिल्ड हुई है कि अम्मी अब्बू नहीं पसंद करते कि हॉस्टल में बच्चों को डालें. तो मतलब उसका हल क्या ये है कि बिल्कुल ही उनको उससे डिटैच कर दें, या फिर ये कि या तो इतना रिफॉर्म किया जाए सोसाइटी की, कुछ अगेन विल टेक मे बी डेकेड्स. लेकिन कॉलेज तो हर पाकिस्तान के कोने कोने में है. जहाँ तक यूनिवर्सिटी का ताल्लुक है, क्या नस्ट में चित्राल और गिलगित से बच्चे नहीं आते हैं लड़कियाँ? बिल्कुल, जब पेरेंट्स आते हैं बिल्कुल बेचारे इतने गरीब होते हैं कि उनको तो उन्होंने पहली मरतबा शहर देखा हुआ होता है और अपनी बच्ची को छोड़ कर जा रहे होते हैं यहाँ पर. तो अगर नस्ट में ये हो सकता है तो मैं इसी तो मैं कह रहा हूँ कि अगर आप 15-20 अच्छी यूनिवर्सिटी बन जाती है पाकिस्तान में और वहाँ पर किसी निज़ाम को बेहतर कर देते हॉस्टल के सिस्टम में, अगर नस्ट में चल रहा है तो बाकी जगह भी चल सकता था. मगर क्या तो, एक माइनॉरिटी नहीं है कि जो भेज देती है अपनी यू नो बच्चियों को या बच्चों को? ये माइनॉरिटी नहीं, क्योंकि अगेन अगर हम वो स्टैटिस्टिक याद रखें कि 1% लोग हैं जो कि यूनिवर्सिटी तक पहुँच रहे हैं अच्छी यूनिवर्सिटी तक, उसमें से भी जो खवातीन आ रही हैं हर लड़की को नहीं इजाज़त मिलती. और अभी भी कितने अगर आप आउट ऑफ स्टेशन अपने देखें तो आप स्टेटिस्टिक्स निकालें कितनी बच्चियां एफएससी कर चुकी थी या एलेवेंस कर चुकी थी जो पहुंच सकी नस्ट में, और कितनी हैं जो कि यू नो नहीं पहुंच सकी. तो उस लिहाज से रेशियो नस्ट के तरह के अगर 15-20 यूनिवर्सिटी हो जाए तो बहुत से जो नस्ट में आ सकते हैं तो और भी 15-20 और उनको यूनिवर्सिटीज के उसके उनके मौके मिल सकते थे, वो वहाँ भी जा सकते हैं, जाती हैं.
नहीं कि फॉर इंस्टेंस अगर आप अपनी लोकेलिटी में एक चीज होगी तो वो मतलब ज्यादा प्रोबेबिलिटी के उधर देखिए आप फिर आप यही हमने शायद गालिबन काम ये किया है कि गली कुचों में जब पहुंचा दिया कि वहां से घर से निकले आप कॉलेज में आए वहीं से निकले यूनिवर्सिटी में चले जाएं तो कॉलेज और यूनिवर्सिटी में कोई फर्क नहीं पता चला वही फैकल्टी वहीं पढ़ा रही वो फैकल्टी वहीं पढ़ा रही है तो इसीलिए हमारा सिस्टम इस सेंस में मतलब यू वुड से कि कुर्बानी दे दें एक जगह अच्छा इंस्टीट्यूट बना दें और फिर सोसाइटी को ऐसे रिफॉर्म करें कि वहां तक पहुंचे अच्छा अब अगर अपॉर्चुनिटी देना उनको अगर रहने का के लिए बेहतर इंतजाम कर दें जिस तरीके से नस्ट ने किया हुआ है अगर बाकी जगहों पे ऐसे इंतजाम हो तो लोग आएंगे बिल्कुल देंगे नस्ट इज एग्जांपल फॉर दैट सही अब अगर हम आपकी पीएचडी की डिग्री पे आए क्योंकि अगेन पीएचडी उस जमाने में तो और भी कम लोग करते होंगे अब तो फिर काफी ज्यादा पीएचडी निकल रहे हैं पाकिस्तान से तो उस सेंस में ऐसा क्या हुआ था कि आपको फील हुआ कि यू नो पीएचडी बनती है मेरी और मैं करके आऊंगा तो ये फायदा होगा उसका अच्छा हफीज पाशा साहब जो थे ना हर वक्त किसी को मोड़ पे कोई ना कोई एक स्पार्क होता था तो ये पीएचडी वाले में हफीज पाशा साहब थे हफीज पाशा साहब ने अपना कैम्ब्रिज से पढ़ा हुआ था एलएससी वगैरह से और एमए करके पाकिस्तान आ गए थे बहुत काबिल थे उस वक्त भी तो उन्हें किसी पीएचडी की जरूरत नहीं थी लेकिन पाकिस्तानी माशरे में जब तक कि आपके नाम के आगे डॉक्टर ना लगा हो लोग उसके अहमियत ही नहीं देते थे हफीज पाशा वॉज वेरी ब्रिलियंट मैन बहुत उनका नॉलेज था इकोनॉमिक्स का उनके सामने कोई पीएचडी खड़े भी नहीं हो सकते थे उस वक्त लेकिन वो खुद पीएचडी नहीं थे इसलिए वो रिकॉग्निशन उनको नहीं मिल रही थी जो उनको मिलनी चाहिए थी इसलिए वो फिर उनको स्कॉलरशिप मिला और ही वेंट टू स्टैनफोर्ड करना पड़ा तो वो मेरे सामने था एग्जाम्पल कि अगर जब मैं एमएस करने के बाद जब मैंने ज्वाइन किया पाइड तो यहाँ से एक रवायत थी पाइड में आओ दो तीन साल आप काम करें स्कॉलरशिप मिल जाता है आप चले जाएं तो पाइड को चूज करना भी उसी का हिस्सा था कि पाइड में आएंगे तो स्कॉलरशिप हमें मिल जाएगा और मैं पीएचडी कर लूंगा एंड दिस इज हाउ आई लैंडेड इन पीएचडी क्योंकि जब तक कि आपके पास डॉक्टर ना लगा हो आप चाहे जितने भी काबिल हो लोग आपको वो अहमियत नहीं देंगे और चॉइस ऑफ प्योर इकोनॉमिक्स आपने प्योर इकोनॉमिक्स पीएचडी बिल्कुल बिल्कुल तो बहुत सी बार देखा जाता है कि यू नो आप थोड़े डेवलपमेंट स्टडीज में चले जाते हैं या कोई इकोनॉमिक्स ही ब्रांच में चले जाते हैं तो व्हाई डिड यू चूज इकोनॉमिक्स एज द कोर यू नो क्योंकि मेरी स्ट्रीम इकोनॉमिक्स तो वही है ना मेरी स्ट्रीम इकोनॉमिक्स ही में रहना चाहता था मैं इसीलिए मैं यहाँ पर भी अपने स्टूडेंट से भी कहता हूँ कि पढ़ने के बाद वही एन जी ओ टाइप इकोनॉमिक्स कोई मेन स्ट्रीम में तो जाए ना आज अगर पाकिस्तान में आलम यह है कि पिछले 15-20 साल से कोई क्रेडिबल चीफ इकोनॉमिस्ट पाकिस्तान में नहीं आया है ही नहीं 15-20 साल से मैंने नहीं देखा कोई इकोनॉमिक एडवाइजर आया हो सेंट्रल बैंक में एड देते रहे कोई नहीं आता था उन्होंने नीचे से किसी को प्रमोट कर दिया इकोनॉमिक एडवाइजर बना दिया कोई बात नहीं ला सके है ही अब इसी तरीके से इकोनॉमिक एडवाइजर ले मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में काबिल जिक्र है ही नहीं वो फिर रूटीन से नीचे से प्रमोट होकर लोग आ रहे होते हैं तो यहाँ इस मुल्क में बहुत जरूरत है मेन स्ट्रीम इकोनॉमिक्स के लोगों का हम उन्हें पढ़ा देते हैं वो जाके इधर से कोई पढ़ के चला आता है कोई कुछ पढ़ के चला आता है कोई एच आई वी एड्स पढ़ के चला आ रहा है कोई कुछ डिग्री लेके चला आता है उनसे पूछो कि आप बताओ कि हम तुम्हें कहाँ आपको एकोमोडेट करें क्योंकि हमारे यहाँ की चीज़ें तो नहीं पढ़ाई होती हैं ज़ाहिर हो जाते हैं फिर वो फ्रस्ट्रेट होते हैं मैंने बहुत सारे लोगों को देखा एक लड़की ने मुझसे रब्ता किया कि मैं यूपेन से हूँ और मैंने ये पढ़ा हुआ है मैंने फौरन बुलाया उसको कि एक तो अलुमनाई दूसरा यूपेन आजकल कहाँ मिल रहे होते हैं यूपेन के ग्रेजुएट तो जब मैंने पूछा तो उन्होंने कहा कि मैंने तो ये सब्जेक्ट पढ़ा है मैंने कहा बीबी ये बताओ कि मैं तुम्हें कहाँ पर हमारे तो यह सब्जेक्ट नहीं पढ़ाई होता है ये तो
they don't have any place. Ultimately, वो कहाँ हुए? वो किसी एक सेल फोन में कंपनी में एक पब्लिक रिलेशन ऑफिसर बन गए. क्या ऐसा यू नो किसी भी किस्म का करियर चॉइस आप लें तो हर बंदे की एक जगह होती है और ऑब्वियसली हर इंसान तो प्योर इकोनॉमिस्ट नहीं बन सकता. तो अगेन हमें एनजीओ में भी लोग चाहिए, हमें हुकूमती इदारों में भी चाहिए, हमें और भी मतलब आई वुड से कि एवरीवन हैज देयर प्लेस राइट. तो उस लिहाज से ये एंड ऑफ द डे वर्क नहीं कर जाता. मेहनत इतना कर रहे होते हैं तो हम चाहते हैं कि 5-10 जो है कम से कम 100 के ब्याज में से 5-10 तो ऐसे हों कि जो मेन स्ट्रीम इकोनॉमिक्स में जाएं, वापस आएंगे तो पाकिस्तान के लिए काम करेंगे. यही चीफ इकोनॉमिस्ट बनेंगे, यही सेंट्रल बैंक के इकोनॉमिक एडवाइजर बनेंगे, गवर्नर सेंट्रल बैंक भी बन सकते हैं, डिप्टी गवर्नर पॉलिसी भी बन सकते हैं. लेकिन आज तक मैं अभी तक मैंने देख इतना अरसा गुजर गया मुझे यहाँ एक भी मैंने नहीं देखा कि जिसको जिसमें से हमें एक्सपेक्टेशन थी कि ये कर लेगा या कर लेगी, लेकिन करके नहीं दिया होना. तो जनरली आपकी बातों से अगर अखज किया जाए कि पाकिस्तान में कमी है प्योर इकोनॉमिक्स की बहुत ज्यादा और जो लोग इकोनॉमिक्स परसू कर रहे हैं उनके लिए ये एक एडवाइस के तौर पे जाएगी. बिल्कुल, बहुत ज्यादा. मुल्क के लिए अगर करना है, आगे बढ़ना है, पाकिस्तान को लेकर जाना है, अगर आप लोग नहीं लेकर आएंगे पढ़कर और उसको नहीं लेके जाएंगे तो फिर हमें बाहर से ही बोरोड रिसोर्सेज पे गुजारा करना पड़ेगा. वो फिर एजेंडा के तहत आते हैं फिर काम करने के लिए बाहर से. ठीक है, तो बस इस सेगमेंट के अगर इख्तिताम पे मैं जो चीज पूछना चाहूंगी, क्योंकि आपने मेंशन किया कि जावेद मियांदाद, यू नो, हेनरी किसिंजर, फिर मोर रिसेंटली, नॉट रिसेंटली बट हाँ, फिर उसके बाद हफीज पाशा ने बहुत बड़ा रोल प्ले किया आपकी पर्सनालिटी या आपके करियर चॉइसेस को कार्व आउट करने में. तो उस लिहाज से क्या बचपन में, बिल्कुल अगर बचपन में चले जाएं, कोई ऐसा इंसान था जो कि आपके मेंटोर के तौर पे या फिर यू नो यू वुड हैव टेकन अप एज एन आइडियल, जिसको आप यू नो वो जिसकी पर्सनालिटी को रेप्लिकेट करना चाह रहे हो, कोई ऐसा इंसान था बचपन में? ऐसा तो नहीं था बचपन में. उस वक्त तो आपको इतना मेजोर भी नहीं होते हैं कि क्या करियर बनेगा. उस वक्त तो रूटीन में आप स्कूल जा रहे होते हैं, रूटीन में आप खेल रहे होते हैं, सब काम रूटीन में हो रहा होता है. लेकिन उस वक्त कोई कुछ नहीं था कि कौन रोल मॉडल है, क्या है. हाँ, जब चूंकि जब क्रिकेट खेलना शुरू किया तो उस जमाने में नाम होता था, ये हनीफ मोहम्मद है, यासिफ इकबाल है, वसीम बारी हैं, ये उनका बड़ा नाम था. ये लोग पी आई ए से भी खेलते थे, तो इनके अगेंस्ट में भी खेला था मैंने पी आई ए के खिलाफ में. वो ईस्ट पाकिस्तान ग्रीन था, ये ईस्ट पाकिस्तान वाइट था, ऐसे कुछ किसी एक टीम में था मैं. तो ये बड़े होते थे कि मैं भी ऐसा बन सकता हूँ, उनके साथ खेल रहा हूँ. लेकिन उस वक्त कुछ नहीं था इतना ज़्यादा. क्या आपको लगता है मेंटोर होना चाहिए जनरली लाइफ में, आजकल की दुनिया में स्पेसिफिकली? हो तो ज़्यादा अच्छा है, कोई गाइड वाइड कर सकता हो. लेकिन उसमें यह है कि एक गाइडेंस तो है, लेकिन बहुत सारी चीज़ें अल्लाह ताला फैसला करता है आपके बारे में कि आपको क्या बनाना है उस दिन और आपसे काम क्या लेना है इस दुनिया में. तो ये फैसला फिर ऊपर ही होता है. लेकिन आप अपने करियर को बनाते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला भी उसी आदमी से काम लेता है जो उसको समझता है कि ये अहल है. तो पहले तो वो अहल बनने की कोशिश करें, उसके लिए आप मेहनत करते हैं. उस पर अगर अच्छे से कोई गाइडेंस मिल जाए लोगों को कि क्या करना चाहिए तो बिल्कुल अच्छी चीज़ है. लेकिन हमें कोई नहीं मिला था, बस हम अल्लाह के वास्ते सब चलते गए. हालात मुझे इसी तरीके से कभी मैं ऑयल क्राइसिस ले आया, कभी मियांदाद साहब ले आए, कभी हाफिज पाशा साहब को देखा कि इनकी पजीराई नहीं हो रही है क्योंकि इनके पास डिग्री नहीं है पीएचडी की. तो चूंकि मैंने भी अगर इस फील्ड में रहना था तो फिर मैंने सोचा कि ये जरूरी है पीएचडी. अच्छा, तो इन सब से जो मेरा मतलब अगर मैं समराइज करूँ तो मैं ये कहूँगी कि वो एक लेगेसी की थर्स्ट थी शायद कि यू नो कुछ बन के दिखाना है या कुछ करके दिखाना है जो कि आगे ले गई. तो इस सेगमेंट के लिए मतलब उसका हम इख्तिताम यहाँ पे करते हैं. नेक्स्ट सेगमेंट में हम बहुत सी और चीज़ें जानेंगे सर से, यू नो, कि उनका प्रोफेशनल लाइफ कैसी थी या उनका जनरल पर्सपेक्टिव ऑन लाइफ क्या है. तो उस लिहाज से हम दोबारा मिलेंगे. अपने दोस्तों, रिश्तेदारों और गिरदो नवाकिलों का सबका ख्याल रखिएगा. अल्लाह हाफिज़. पाकिस्तान पाइंदा.